हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हमारे पास रिपेयरिंग में आया था स्टैंजर कंपनी का PVT 501। ये 500 वाट का एम्पलीफायर है और इसमें जो ये ड्राइवर बोर्ड है, इसमें ये इस जगह का रेजिस्टेंस बार बार जल जा रहा था। और ये एम्पलीफायर शॉर्टिंग में भी नहीं था, लेकिन ये एम्पलीफायर म्यूट हो गया था, जिसमें किसी भी प्रकार की आवाज़ नहीं आ रहा था। और इसमें किसी भी प्रकार का आवाज़ नहीं आ रहा था, तो कस्टमर मेरे पास लेकर आया, तो मैंने इसको चेक किया। जब ये बिल्कुल ओके कंडीशन में था, बट इसमें कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, तो हमने ड्राइवर बोर्ड को खोल कर देखा, तो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस जली हुई थी 220 ओम की। यहाँ पर 220 ओम का रेजिस्टेंस लगता है और ये जला हुआ था। तो हमने इसको चेक किया, तो ड्राइवर बोर्ड में कोई फॉल्ट नहीं था और एम्पलीफायर शॉर्टिंग में भी नहीं था। और ये मशीन शॉर्टिंग में नहीं था, तो हमने यहाँ पर जब चेक करना शुरू किया, तो ये इसका हीट सिंक खोला, तो ये इसका जो पॉजिटिव साइड का जो है ट्रांजिस्टर, ये पॉजिटिव साइड के ट्रांजिस्टर सारे लगे हुए हैं। ये सारे के सारे ट्रांजिस्टर शॉर्टिंग में हैं, जो कि ये बेस टू कलेक्टर शॉर्ट हो गया है, इसीलिए शॉर्टिंग में नहीं दिखा रहा था। मैं आपको इसका ट्रांजिस्टर दिखा सकता हूँ। ये मैंने इसमें से 2 पीस ट्रांजिस्टर निकाला हूँ अभी। इस जगह पर लगा हुआ था, ये इसको अभी मैंने 2 पीस निकाला हुआ है। और ये बेल कंपनी का ओरिजिनल 3773 ट्रांजिस्टर है, 2N 3773। और हमने इसको निकाला, ये ट्रांजिस्टर शॉर्टिंग में था। मैं आपको चेक करके दिखा दूँ। और इसको चेक कैसे करना है, जो ये ट्रांजिस्टर आप इसको इस हाथ से सीधा लेंगे और इस तरह से करेंगे, तो इसमें ट्रांजिस्टर में आप देखेंगे कि इस जो ये इसका बेस और इमीटर का जो ये कनेक्टर है, ये वाला पॉइंट है, लेग है। ये जो बेस कलेक्टर का लेग है, इस लेग से दूरी देखेंगे कि इसकी दूरी ज़्यादा है और इससे इसकी दूरी कम है। तो इसी तरह हम ट्रांजिस्टर को रख कर चेक करेंगे, तो जो ये जिससे दूरी कम रहता है वो ऊपर रहेगा, और इसका जो पहला वाला पिन रहेगा, ये पिन, इसकी दूरी यहाँ से यहाँ तक इसकी कम है और यहाँ से इसकी ज़्यादा है। इस पॉइंट से यहाँ तक इसकी दूरी ज़्यादा है, तो जो ये इसका पहला पॉइंट रहेगा, ये इसका बेस रहेगा और ये इसका इमीटर रहेगा, और जो इसकी बॉडी होगी ये कलेक्टर रहेगी, ये इसकी बॉडी रहेगी, ये कलेक्टर रहेगी। तो जब मैं चेक करने लगा, तो मुझे दिखा कि इसका जो है, ये मैं आपको दिखा सकता हूँ। मैंने इसकी एक देखो यहाँ पर बेस पर लगा रखा है और एक पॉइंट इसका बॉडी पर लगा रखा है। तो आप देख सकते हैं ये करीब 60-61 ओम दिखा रहा है, और ये शॉर्टिंग में है, ये हाफ शॉर्टिंग में है। और इसका ये बेस और कलेक्टर जब इसको चेक कर रहे हैं, तब ये शॉर्टिंग में दिखा रहा है। और अभी ये इस तरह से शॉर्ट रहेगा, तो हमारे जितने ये मैकेनिक भैया हैं, ये सभी मैकेनिक भाई लोग सभी ये परेशान हो जाते हैं, इसी ट्रांजिस्टर का शॉर्टिंग हाली निकलता नहीं। इसलिए जब भी आप ट्रांजिस्टर को चेक करें, तो मैंने इसको यहाँ से निकाल रखा है, जिस तरह से मैंने यहाँ से इसको निकाल रखा है। और जब भी आप चेक करें, तो इसकी जो है, ये इसकी एमीटर की रेजिस्टेंस जो लगी हुई है, जो इसका एमीटर का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसको आप हटा कर चेक करें। और इसको बेस को, ये दोनों रेजिस्टेंस को आप ओपन कर दें, बेस के रेजिस्टेंस को और एमीटर के रेजिस्टेंस को ओपन कर तब ट्रांजिस्टर को चेक करें, तभी ये 100% कन्फर्म हो पाएगा कि ये आपका ट्रांजिस्टर ख़राब है, फिर ये सही है। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।